क्या आपको पता है राफेल फाइटर जेट के बारे में? राफेल फाइटर जेट एक ट्विन इंजन मल्टी रोल फाइटर जेट है जो फ्रांस की कंपनी डसोल्ट एविएशन के द्वारा बनाया जाता है। इस फाइटर जेट में वाइड रेंज ऑफ वेपन्स को इंस्टॉल किया जा सकता है एंड ये एयर सुप्रीमेसी, ग्राउंड सपोर्ट, एंटी शिप स्ट्राइक एंड न्यूक्लियर डिटरेंस जैसे मिशन करने में कामयाब है। फ्रांस के अलावा भी और कंट्रीज इसका इस्तेमाल करते हैं जैसे क्रोएशिया, ग्रीस, इजिप्ट, कतर, इंडिया और फ्रांस तो इसका इस्तेमाल करता ही है। 2016 में इंडिया और फ्रांस के बीच में 36 राफेल फाइटर जेट को परचेस करने की डील हुई थी जिसमें फ्रांस इंडिया को 36 राफेल फाइटर जेट प्रोवाइड करता एंड अगेन इन 2024 इंडिया और फ्रांस के बीच में 26 राफेल मराइन जेट को परचेस करने की बात चल रही है फॉर इंडियन नेवी एंड इट विल बी अ वेरी सिग्निफिकेंट डील फॉर इंडिया और कुछ दिनों में यह डील फाइनलाइज हो जाएगी। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो आप हमारी और भी वीडियोस को देख सकते हैं।